जरा सा कफ बढ़े वहीं ब्रेक लगा दो। जरा सा आपस में खटपट हो, जरा सा कोई मनमुटाव हो, क्या बोला? जरा सा मनमुटाव हो पति पत्नी में, परिवार में, भाई बहनों में, माता पिता में, थोड़ी सी बात बढ़ने पर वहीं खत्म करो। मनमुटाव फिर आप किस में बदल जाएगा? गुस्से में, क्रोध में, बैर में, घृणा में, नफरत में, और फिर एक दूसरे के बैरी शत्रु हो जाएंगे। बोले मैं इसको देखना नहीं चाहता, मैं इसको देखना नहीं चाहती। जहां से जरा सी गड़बड़ी हुई वहीं से ठीक करो। जरा सा कफ बढ़ा, कफ बढ़ने के 100 उपाय बताते हैं भाई। कफ बढ़ गया तो इसको वापस करो, नशे करो, स्टीम लो, दिव्यधारा सूंघो, लक्ष्मी विलास संजीवनी कंठामृत, दूध में हल्दी, शिलाजी, च्यवनप्राश, अणु तेल का नस्य, ज्योतिष्मति का नस्य, जलनीति। जलनीति में भी कल हमने जलनीति का नया पोर्ट बना दिया है। या आते समय पूरी तरह से आग्रह रहित होकर के 100% डीकंडीशनिंग स्टेज में, और जाते समय फिर ये जल नीति, सूत्र नीति, जल नीति का पोर्ट लेके जाना, एनिमा का पोर्ट लेकर के जाना। जिनको बहुत दर्दें हैं, स्किन आदि की प्रॉब्लम, ओबिसिटी है, तो एक पोर्टेबल अभी बीच में थोड़ा कम कर दिया था, मुझे इधर आपको ढालना पड़ेगा। पोर्टेबल स्टीम बॉक्स ले जाया करो, स्किन के लिए, ओबिसिटी के लिए, आर्थराइटिस के लिए बहुत ज़बरदस्त है, उससे एकदम आप उभर जाते हैं। वात रोग जैसे ही बढ़े वैसे ही उसको तुरंत कंट्रोल करो। पित्त जैसे ही बढ़े, कफ जैसे ही बढ़े, वहीं जरा सा रोग है, कोई विकार है, कोई दोष है, व्यवहार में कोई मनमुटाव है, कोई आपस में कहासुनी हो गई है, उसको वहीं खत्म करो, बढ़ाओ मत।